जिसले फसल सिर्फ पंजाब ते हरियाणे विच हुंदी सी तां साडे बजुर्गां ते गौरमेंट ने पाबंदी लाती कि असी MSP तय करनी आ, तुहाडियां फसलां असी बेचांगे। साडा रोस हैगा साडे आपणियां ते, जद तक साडे आपणे हुंगारा नहीं भरदे सानूं बहुत वड्डा उत्ते रोस। गौरमेंट ने साडे बजुर्गां को हरियाणे पंजाब दी गौरमेंटां तों फसल लैके कौडियां दे भाव लैके सोने भाव बेची कि दंगे हो जाए तो साडा गलों गलावा यह जन अंदोलन का लै जाए। प्राइवेट घराने यह जो कोऑपरेट घराने वड्डे घराने गौरमेंटा बना दियाँ मुड़ के यही चलानियाँ, ये गल आ भाई प्राइवेट करके साडे हाथ दे दो, कौडियां दे भाव फसल खरीदांगे सोनिया के भाव असी बेचांगे। गुजरात दे विच दंगे होए इत्थे की कुछ होया, जे अज पंजाब दे विचों मुद्दा उठिया ना किसी धी भैन की इज्जत लुट्टी गई, ना कोई दुकान लुट्टी गई, ना किसी का नुकसान किया गया। पहला मैं तुहानू दस्सिया कि असी जिहड़ा बहराम टोल प्लाजा ते खड़े हाँ, सो संगतां दा कह सकते हैं कि वड्डा हजूम इत्थे आ चुका आ, लगातार जिहड़े खेती कानून उहनां दा विरोध हुंदा जा रहा आ। चक्का जाम जिहड़ा 12 तों 3 वजे दी कॉल दित्ती गई सी उहदा भरमा हुंगारा इत्थे बहराम टोल प्लाजा ते देखण नूं मिल रिहा। साडे नाल खालसा जी ने इहनां नाल गल्लबात करदे आ कि इह जिहड़े खेती कानून आ, तुसीं लगातार आपां देखदे आ कि इह प्रदर्शन चल रहे आ दिल्ली विखे, किसान डटे हुए आ, इह विच विचाले थोड़ा जिहा किद्दां दी खबर भी आई सी कि शायद इह जिहड़ा अंदोलन आ डाउन हो जावे, पर इह कहिंदे ने चढ़दी कला विच जदों संगत तुरी आ ते उह ढेंदी कला वल कदे नहीं जा सकदी, सो फिर इक तरह अंदोलन इह चढ़दी कला विच हो गया। किवें लैंदे हो, क्योंकि जिहड़ी सरकार आ, जे मैं कल दी गल करां तां खेती मंत्री जिहड़े तोमर हुणी उहनां दा बयान आ, ਉਹ ਹਲੇ ਤੱਕ ਕਿਸਾਨਾਂ ਤੋਂ ਇਹ ਪੁੱਛ ਰਿਹਾ ਕਿ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕਾਲੇ ਕਾਨੂੰਨ ਕੀ ਆ, ਕਿਉਂਕਿ ਆਪਾਂ ਕਾਲੇ ਕਾਨੂੰਨ ਨਾਂ ਲੈ ਕੇ ਤਾਂ ਵਰਤਦੇ ਹਾਂ, ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਇਹਦੇ ਕਾਲਾ ਕੀ ਆ, ਜਦਕਿ ਪੂਰਾ ਦੇਸ਼ ਆਪਾਂ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਹੁਣ ਤਾਂ ਵਰਲਡ ਤੱਕ ਇਹ ਗੱਲਾਂ ਪਹੁੰਚ ਚੁੱਕੀਆਂ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਕਾਲੇ ਕਾਨੂੰਨ ਆ। ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੋਗੇ ਸਰ, ਤੇ ਕਿ ਸਰਕਾਰ ਹੱਲੇ ਵੀ ਜਿਹੜੀ ਟਸ ਤੋਂ ਮਸ ਨਹੀਂ ਹੋ ਰਹੀ? ਪਹਿਲਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਜਿਹੜਾ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਸਵਾਲ ਕੀਤਾ ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜਵਾਬ ਦਿੰਦਾ, ਜਿਹੜਾ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਕਿਸਾਨੀ ਅੰਦੋਲਨ ਜਿਹੜਾ ਡਾਵਾਂਡੋਲ ਹੋ ਚੁੱਕਾ ਸੀ, ਦੇਖੋ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਚਾਲ ਚੱਲੀ ਆ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਚਾਲ ਹੋ ਗਈ ਫੇਲ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਜਿਹੜੀ ਚਾਲ ਚੱਲੀ ਸੀ ਇਹ ਕਿ ਦੇਖੋ ਜ਼ਿਲ੍ਹੇ ਕੋ ਵੱਡਾ ਇਕੱਠ ਹੁੰਦਾ ਆ, ਇਹ ਜਨ ਅੰਦੋਲਨ ਬਣ ਗਿਆ ਸੀ, ਸਰਕਾਰ ਘਬਰਾ ਗਈ ਇਸ ਅੰਦੋਲਨ ਨੂੰ ਦੇਖ ਕੇ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇੱਕ ਜਿਹੜੀ 26 ਦੀ ਕਾਲ ਦੀ ਸੀ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਆਪਣੀ ਚਾਲ ਰੱਖੀ ਵੀ ਕੁਛ ਅਸੀਂ ਇੱਦਾਂ ਦੀ ਸ਼ਰਾਰਤ ਕਰ ਦਈਏ ਕਿ ਦੰਗੇ ਹੋ ਜਾਣ ਤਾਂ ਸਾਡਾ ਗਲੋਂ ਗਲਾਵਾ ਇਹ ਜਨ ਅੰਦੋਲਨ ਦਾ ਲੈ ਜਾਵੇ, ਪਰ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਬੜੀ ਕਹਿ ਲਓ ਵੀ ਸਿਆਣਪ ਦੇ ਨਾਲ, ਪੰਜਾਬ ਨੇ, ਹਰਿਆਣੇ ਨੇ, ਯੂਪੀ ਨੇ, ਦਿੱਲੀ ਨੇ ਬੜੀ ਸਿਆਣਪ ਦੇ ਨਾਲ ਉਸ ਨੂੰ ਹੋਸ਼ ਦੇ ਨਾਲ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਸਾਂਭਿਆ। ਜਿਹੜੇ ਗੁੰਡੇ ਉੱਥੇ ਆਏ ਸ਼ੰਭੂ ਬਾਰਡਰ 'ਤੇ ਆਏ ਜਾਂ ਟਿੱਕਰੀ ਬਾਰਡਰ 'ਤੇ ਜਾਂ ਕਿਤੇ ਵੀ ਆਏ, ਪਰ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਉਹ ਚਾਲ ਨਹੀਂ ਚੱਲੀ, ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਸਿਆਣਪ ਵਰਤ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੂੰਹ ਤੋੜਵਾਂ ਜਵਾਬ ਦਿੱਤਾ, ਤਾਂ ਉਹ ਮੁੜ ਗਏ ਅਤੇ ਲੋਕ ਫਿਰ ਸੰਘਰਸ਼ ਜਿਹੜਾ ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਘੰਟਿਆਂ ਦੇ ਹਿਸਾਬ ਦੇ ਨਾਲ ਉੱਤੇ ਨੂੰ ਮੁੜ ਕੇ ਉਹ ਤੋਂ ਵੀ ਵੱਧ ਰਫ਼ਤਾਰ ਫੜ ਗਿਆ। ਜਿਹੜੀ ਤੁਸੀਂ ਦੂਜੀ ਗੱਲ ਮੈਨੂੰ ਪੁੱਛੀ ਆ ਕਿ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਕਾਲੇ ਕਾਨੂੰਨ ਆ ਸਰਕਾਰ ਵੀ ਇਹ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਸਮਝ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਦੱਸਦਾ ਪਿਛਲੀ ਗੱਲ ਕੀ ਆ। ਜੇ ਇਹਦਾ ਪਿਛੋਕੜ ਦੇਖੀਏ ਤਾਂ ਸਾਡੇ ਸੀਨੀਅਰ ਬਜ਼ੁਰਗ ਖੜ੍ਹੇ ਆ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਨੇ, ਸਾਡੇ ਦਾਦਾ ਜੀ ਜਾਂ ਪੜਦਾਦਾ ਜੀ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਸੀ ਕਿ ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਪੰਜਾਬ ਅਤੇ ਹਰਿਆਣੇ ਵਿੱਚ ਫਸਲ ਹੁੰਦੀ ਸੀ ਨਾ, ਜਦੋਂ ਸੱਚ ਆ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸੱਚ ਦੱਸਣ ਲੱਗਾ, ਜਿਸਲੇ ਫਸਲ ਸਿਰਫ ਪੰਜਾਬ ਅਤੇ ਹਰਿਆਣੇ ਵਿੱਚ ਹੁੰਦੀ ਸੀ ਤਾਂ ਸਾਡੇ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਅਤੇ ਗੌਰਮੈਂਟ ਨੇ ਪਾਬੰਦੀ ਲਾਤੀ ਕਿ ਅਸੀਂ MSP ਤੈਅ ਕਰਨੀ ਆ, ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਫਸਲਾਂ ਅਸੀਂ ਵੇਚਾਂਗੇ। ਸੱਚ ਇਹ ਆ ਉੱਥੇ ਸਾਡੇ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਨੇ ਹਾਮੀ ਭਰਤੀ, ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਬਜ਼ੁਰਗ 1 ਰੁਪਏ ਤੋਂ 20 ਰੁਪਈਏ ਬਣਾ ਸਕਦੇ ਸੀ, ਯਾਨੀ ਪੈਸਿਆਂ ਤੋਂ ਰੁਪਈਏ ਬਣਾ ਸਕਦੇ ਸੀ, ਪਰ ਸਾਡੇ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਨੇ ਸਾਡੀ ਇੰਡੀਆ ਗੌਰਮੈਂਟ ਦਾ ਸਾਥ ਦਿੱਤਾ ਵੀ ਸਾਡੀਆਂ ਫਸਲਾਂ 'ਚ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਤੁਸੀਂ ਖਰੀਦੋ। ਸਾਡੀਆਂ ਗੌਰਮੈਂਟ ਨੇ ਸਾਡੇ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਕੋਲ ਹਰਿਆਣੇ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਗੌਰਮੈਂਟਾਂ ਤੋਂ ਫਸਲ ਲੈ ਕੇ ਕੌਡੀਆਂ ਦੇ ਭਾਅ ਲੈ ਕੇ ਸੋਨੇ ਭਾਅ ਵੇਚੀ, ਆਪਣੇ ਇੰਡੀਆ 'ਚ ਵੀ ਵੇਚੀ ਅਤੇ ਬਾਹਰ ਵਰਲਡ 'ਚ ਵੀ ਵੇਚੀ। ਹੁਣ ਕੀ ਆ, ਹੁਣ ਸਰਕਾਰਾਂ ਨੂੰ ਇਹੀ ਪੰਜਾਬ ਹਰਿਆਣਾ ਚੁੱਭਣ ਲੱਗ ਪਿਆ ਜਿੱਥੇ MSP ਮਿਲਦੀ ਆ, ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਪੈਸੇ ਸਾਨੂੰ ਸੈਂਟਰ ਗੌਰਮੈਂਟ 6 ਮਹੀਨਿਆਂ ਬਾਅਦ ਦਿੰਦੀ ਆ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬੋਝ ਲੱਗਦੇ ਆ ਵੀ ਜਿਹੜੀ ਅਸੀਂ MSP ਤੈਅ ਕਰਕੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪੈਸਾ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ ਨਾ, ਇਹ ਸਾਡੇ 'ਤੇ ਬੋਝ ਬਣ ਗਿਆ, ਇਸ ਬੋਝ ਨੂੰ ਹਟਾਇਆ ਕਿੱਦਾਂ ਜਾਵੇ? ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਕੋਆਪਰੇਟ ਘਰਾਣੇ ਆ ਇਸ ਵੇਲੇ ਇੰਨੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੈਵੀ ਆ ਸਾਡੀਆਂ ਗੌਰਮੈਂਟਾਂ ਨੇ, ਹੈਗਾ ਬੇਸ਼ੱਕ ਨਹੀਂ ਲੋਕਤੰਤਰ, ਪਰ ਲੋਕਤੰਤਰ ਇਹ ਨਾਂ ਦਾ ਆ, ਲੋਕਤੰਤਰ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ। ਦੇਖੋ ਇਹ ਇੱਕ ਨਾਂ ਦਾ ਲੋਕਤੰਤਰ ਆ, ਪ੍ਰਾਈਵੇਟ ਘਰਾਣੇ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਕੋਆਪਰੇਟ ਘਰਾਣੇ ਵੱਡੇ ਘਰਾਣੇ ਗੌਰਮੈਂਟਾਂ ਬਣਾਉਂਦੀਆਂ ਮੁੜ ਕੇ ਇਹੀ ਚਲਾਉਣੀਆਂ, ਇਹ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਆ ਵੀ ਭਾਈ ਪ੍ਰਾਈਵੇਟ ਕਰਕੇ ਸਾਡੇ ਹੱਥ 'ਚ ਦੇ ਦਿਓ, ਕੌਡੀਆਂ ਦੇ ਭਾਅ ਫਸਲਾਂ ਖਰੀਦਾਂਗੇ, ਸੋਨਿਆਂ ਦੇ ਭਾਅ ਅਸੀਂ ਵੇਚਾਂਗੇ। ਸਰਕਾਰ ਇਹਨਾਂ ਗੱਲਾਂ 'ਤੇ ਪਰਦਾ ਪਾ ਕੇ
देखो उन्होंने को जवाब कोई नहीं, जिन्हें भी संघर्ष जिन्हें किसान जथेबंदियां इंडिया दगिया कहते सा बहस कर लो, बहस करने तैयार नहीं। वो देखो उत्तों गल कर कानून वधिया कानून आ, होर ये कुछ नहीं है, सरकार को जवाब ही है नहीं। फिलहाल गल आया जी खालिस्तान का एक जिक्र आता है, कई बार मोमबत्ती कहते हैं, खालिस्तानी कहते हैं, होर भी पर जे आप नॉर्मली गल करिए पंजाबी जां सिख कम्यूनिटी की गल करिए जो तो यह बॉर्डर उत्ते जाके शहीदियां पाउंदे उदों इन्हां शहीद कहिंदे आ, जां खालसा एड की गल करिए जो तो वह जाके किसी मजलूम की मदद करते उस समय बड़े बड़े दुए विच सलगां भी लिखिया हुंदा कि ये खालसा ने गुरु के एक सिख ने ये लोगों की मदद करते, पर हुण जो उही सिख उही किसान अपने हकों लई सरकार को जवाब मंग रहे हैं तो उन्होंने खालिस्तानी जां मोमबत्ती आख्या जा रहा, की कहोगे इहदे उत्ते? देखो गल इदा आ भी जैसे थोड़ा पता 84 तो बाद एक सरकार नू मुद्दा मिल गया कि जिहड़े आ सिख नौजवान उस वेले मूवमेंट च उठे सी ना ये कहिंदे जी खालिस्तान मंगदे सी असीं तां इहनां ते एक्शन कीता, वो एक वो सारे नू पता नैट ते जो कुछ पिया वी खालिस्तान किदां सी ते की गल सी वो दसण दी डिटेल च जरूरत नहीं। ये वो पिछोकड़ का मुद्दा चक के जिले सिख भाईचारा को अपने हकों लिए खड़ा होंगे ना एक मुद्दा बना लेंगे भाई जिन्हें नौजवान खड़े मोने सरदार खालिस्तान मंगते बख होने की गल करते। देखो संत जरनैल सिंह ने भी बख होने की गल नहीं की सी, ये सर्व एक कोजियां हरकत उन्होंने ये गल कहा भी जे तुम सूँ बख करना कर दौ पर असी चाहते नहीं, पर जे तुम सूँ बख कर भी देवोंगे सूँ इतराज भी कोई नहीं, असं पिछोकड़ वाली गलती नहीं करा। ये सरकार दियां कोजियां चाल इन्हों को पिछले पॉइंट पाए वो चक के उभार के लोगों बदनाम कर देंगे, जोड़ा जन अंदोलन बदनाम करता भी सिखा ने चकिया पंजाब चो गया जिमीदारा भावें मुसलमान हिंदू कोई भी जिमीदारा करता इन्होंने अंदोलन चक्या इन्होंने बदनाम करने की खातर यह गल करते। चलो उधरलिया स्टेटा भी रले उत्थे भी अंदोलन चलते ही रेंदे उत्थे भी अपने हकों लिए स्टेटा की हरेक बंदा अपनी स्टेट लिए लड़ता है और उन्होंने नाम वो गलत दे देंगे, इस करके फिक्र करने वाली गल नहीं। सरकार तो बहुत कुछ कहनी है पर लोगों हकीकत का पता होंगे है। उन्हां एक्टरां नूं की कहना चाहोगे जिहड़े इस ही पग नूं लैके वड्डियां वड्डियां फिल्मां बनाउंदे ने पंजाब विचों काफ़ी पैसा कमाउंदे आ जिवें सनी देओल हो गए जाज देवगन उन्हां दी आई सी सन ऑफ सरदार होर भी काफ़ी इदां दे जिहड़े आपां कह सकदे आ कि बॉलीवुड विच बैठे ने एक्टर जिहड़े पंजाबी नूं लैके जां अक्षय की गल कर लईए ए उन्हां दी जिहड़ी पंजाबीयत उत्ते फिल्म बना के काफ़ी मकबूल भी होए ते उन्हें काफ़ी पैसा भी कमाया, पर जदों हुण उसे पंजाब लई खड़न की गल आई तां किसे दा कोई भी एक तरह का ना कोई ट्वीट आया ते ना ही कोई उन्हां वल्लों कोई बयान आया कि उह किसानां दे नाल आ। देखो तुसी जिहड़ी आ गल कीती ना इन्हां दी एक्टरां दी गल है जी सानू दुख होया वड्डा सनी देओल ते उन्हें हमेशा कहा भी मैं साने वालवा आ ते उन्होंने इतिहास जो कहिंदे साने वाल नाल जोड़ के उह सानू दसदे आ ते पंजाबी भाईचारे नाल जो देखो बाकियों तो सानू रोस नहीं है होर स्टेटा दे नकल भी कर सकते पैसा कमाण लई कमर्शियल काम करते नकल भी कर साडा रोस है साडे अपणियां ते जब तक साडे अपने हुंगारा नहीं भरते सानू बहुत वड्डा उत्ते रोस। देखो हुण किन्नियां अखबारां हिंदी दियां इंटरनेशनल चैनल भी कई हैगे जिन्हां ने सरकार ने बदनाम करन दी कोशिश की उन्होंने पक्ष दसण दी कोशिश की भाई नहीं भाई जो कुछ होया अचनचेत होया 26 दे विच तुसीं देखो ना किन्नी सरकार ने बदनाम करन दी कोशिश की पर उन्हां दी गल चली नहीं। बहुत ऐसे जर्नलिस्ट भी है थोड़े वर्गे पत्रकार जिहड़े सच पेश करते उन्होंने बहुत कोशिश की बदनाम करने की पर लोग यही ऐसे पत्रकार लाल किले जा जाके पक्ष रख रख के भी दस्या देखो गुजरात के दंगे हुए इत्थे की कुछ होया जे अज पंजाब दे विचों मुद्दा उठा ना किसी धी भैन की इज्जत लुट्टी गई ना को दुकान लुट्टी गई ना किसी का नुकसान किया गया पर छोटी छोटिया गलों बहुत बड़िया करके पेश करते। लोगों ने फौजी भी बचाए थोड़ा तो डिटेल से दसण की जरूरत नहीं उसे जो जो कुछ होया लोगों ने हमदर्दी की आ हाँ अपने बचा लिये थोड़ी बहुत हरकत हो जाए उही नैशनल मीडिया दिखाई जाता है चलो दिखाई जाए वो सरकार का पक्ष पूरते उन्होंने नौकर उन्होंने खाते आ पर तुम थोड़े वर्गे जर्नलिस्ट आम जिहड़े सच पेश करना चाहते हैं वो करते लोग सारे जनता पता कोई फिक्र करने वाली गल नहीं हैगी। लास्ट सवाल नौजवान पीढ़ी को की कहना चाहूँगी क्योंकि जे मैं गल करा हूँ तक जो अंदोलन चलिया आ जे कहा जा सके तो यह कहना बनता है कि जो जोश के नाल जे होश है जो आप इस बार पंजाबियों ने वरते कह सकते हैं कि आप जी जित हुई है हले तक की जे कि सरकार पिछे बैकफोर्ड के खड़ी है तो वो सब तो व्डा रोल यही है कि जो होश है अपने किसान जथेबंदियों का वो की कहना चाहोगे खासकर नौजवान पीढ़ी की मैसेज देना चाहोगे अगर जो अंदोलन है क्योंकि लंबा भी जा सकता है तो अगर की जी रूपरेखा तैयार करनी चाहिए खासकर नौजवान पीढ़ी में? देखो नौजवान पीढ़ी ने कोई एड्डी माड़ी गल नहीं की जिन्ना उभार के दसया जा रहा जे माड़ी गल होंगी तो दुकाना लुट होनी भन तोड़ होंगी लाल किरे की कोई बदनामी की जाती उदिया कंधा ठेस पहुँचाई जाती यह सर्व एवं बेबुनियादी गल्ला जिहड़े उत्थे बैरीगेट तोड़े तोड़े गए देखो हुण शंभू इत्थों हरियाणा टप गए उत्थे भी माड़ी मोटी हरकत होई है उस चीज़ नूं वड्डा करके पेश किया गया है नौजवान पूरे होश दे विच आ अपनी जिम्मेवारी समझ रहे आ पर जिहड़े साडे लीडर भी अगाहां उन्हां नूं भी वधिया संकेत देने चाहीदे आ ते साडी तां यही बेनती है नौजवानां च कोई फिक्र करन वाली गल नहीं लो बच्चे तो लैके
30 साल 35 साल तक नौजवान सारी गल समझते और अपने अपनी टूर देखो कि नौजवान टूर प्लाजे बहराम से कट्ठा होया कोई हरकत दी थोड़ा गलत अपनी निम्रता के नाल सारा भाषण सुन रहे हैं कोई होली लड़वाई दी आ हजारों का इकट्ठ है इतने इस करके कोई फिक्र करने वाली गल नहीं सारे जिन्हें भी नौजवान आ वो अपनी जिम्मेवारी समझ रहे और जिम्मेवारी निभा रहे हैं जी। सो असी भी यही आस करते हैं कि जोड़ा यह अंदोलन है वो अगे तो अगे जो होर वधिया हो आस तो यही है कि जल्द तो जल्द जो फैसला होकर जी किसानी हक के सरकार फैसला अपना लवे तो जे खेती कानून वापस लवे क्योंकि जोड़ा ये कट्ठ आप कह सकते हैं कि हूँ एक पंजाब या हरियाणा तक सीमित नहीं रह चुका ये वर्ल्ड तक पहुँच चुका है तो यकीनी जी जित है वह दिखाई दे रही है तो सरकार भी शायद इसे करके ही जी डामाडोल हो पई है हूँ समस्या भावें किड्डी भी होबराने की लड़ नहीं क्योंकि पंडित वी के शास्त्री करे थोड़ी हर समस्या का समाधान सत समुद्रों पार बैठे भी तुम एक फोन से करवा सकते हो कम जिमें वशीकरण लव मैरिज विदेश विच पक्के होना पीआर की समस्या सौंत दुश्मन तो छुटकारा कर्जा मुक्ति पति पत्नी विच क्लेश कोर्ट कचहरी बच्चों का कहने तो बाहर तुहाडे भैण भरा या प्रेमी प्रेमिका नूं किसी दे वस विचों बाहर कढ़ण लई तुरंत पंडित वीके शास्त्री नूं फोन करो श्री श्याम ज्योतिष केंद्र ढिलो मार्केट नजदीक रेलवे लाइन गुराया आने तो पहला फोन जरूर करो फोन नंबर 9962288782।